पाड़ी गया। उसको मत लाओ। बारी वाली प्लास्टिक कहीं से सूझी आई है। लोग गुस्सा से पलट देते हैं, कभी ये खींच रहा है कभी वो खींच रहा है। इसको खिलाना था।
आंगनबाड़ी वाली प्लास्टिक है सही से फेशियल है। इसको उतारना, मेरे सर पे पोंछ रहा है। इसको उतार देना, थोड़ा सा पोंछ रहा है मेरे सर पे।
आंगनबाड़ी वाला प्लास्टिक है कहीं से आई है। जाओ खाओ मिठू। देखो पूरा खा दी। से खा लिए मिठू। इसका टूट नहीं रही है। आंगनबाड़ी वाला प्लास्टिक है कहीं से आई है। बंद कर दो। हमारा हाथ घुस जाता है कैमरा में ना।
पिंजड़ा में है वो कहाँ रही? पैर हटाओ।